क्या आप जानते हैं दुनिया के 3 सबसे खूबसूरत पक्षी कौन से हैं? चलिए जानते हैं। पहले नंबर पे है साउथ अमेरिका का स्कारलेट मकाओ। इसके लाल, पीले और नीले पंख इंद्रधनुष जैसे चमकते हैं। यह इंसानी आवाज की नकल भी कर सकता है। दूसरे नंबर पे है भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर। इसके नीलहरे पंख और बारिश में किया गया नृत्य इसे सबसे खूबसूरत पक्षी बनाते हैं। तीसरे नंबर पे है चीन और जापान की मैंडरिन बतख। इसके नारंगी, नीले और हरे रंगों वाले पंख इसे दुनिया की सबसे रंगीन और खूबसूरत बतख बनाते हैं। तो दोस्तों, इनमें से आपका पसंदीदा पक्षी कौन सा है? कमेंट में बताइए और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।